हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं रंजन कुमार इस वीडियो में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो ये सेट टॉप बॉक्स है, देखिए डीडी फ्री डिश का सेट टॉप बॉक्स है ये। तो इसमें दिक्कत आ गई है कि इसमें पिक्चर बिल्कुल सही है लेकिन साउंड नहीं है। तो इसका प्रॉब्लम पहले टीवी में देख लीजिए। तो ये देखिए पिक्चर बिल्कुल सही है लेकिन ऑडियो बिल्कुल नहीं है। देखिए आवाज़ भी बिल्कुल टीवी का सही है, लेकिन इसको जब मैं सेट टॉप बॉक्स में लगाऊँगा तो देखिए बिल्कुल टीवी पे आवाज़ नहीं है। इसको मैं वॉल्यूम अगर बढ़ाऊं तो देखिए फुल वॉल्यूम है, फिर भी कोई साउंड नहीं है। तो चलिए इस दिक्कत को दूर करते हैं। तो इसमें देखिए पिक्चर सही हो और साउंड नहीं हो तो इसमें DIC का फॉल्ट होता है। जैसे कि ये देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, ये 8 पिन की IC है 4558। तो इसी के ख़राब होने से पिक्चर सही आता है लेकिन ये साउंड का IC है तो साउंड नहीं आ पाता है। तो ये देखिए इसमें यहाँ से ये 1 नंबर पिन होता है और ये 8 नंबर पिन होता है। तो ये जो पिन से जैसे ये रेजिस्टेंस कनेक्ट है तो इसको ड्राई सोल्डिंग के लिए चेक कर लेंगे। और ये रेजिस्टेंस भी IC पे पिन पे गया है तो ये ड्राई जो पिन है देख लीजिए, जो रेजिस्टेंस है, एक ये 33 ओम का रेजिस्टेंस है। तो ये सारा चेक कर लेंगे ड्राई के लिए। अगर ये सब रेजिस्टेंस ठीक है तो फिर IC चेंज करना पड़ेगा। अगर IC का वोल्टेज आप चेक करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे आपको इसका वोल्टेज चार्ट दिख रहा होगा, उससे मिला के और ये वोल्टेज भी इसका चेक कर सकते हैं। लेकिन मेरा IC बहुत हीट हो रहा है ये, तो इसलिए मेरे को IC ही चेंज करना है। लेकिन आप लोग का IC नॉर्मल हीट हो, इस पिन पे वोल्टेज देख लीजिए तो IC को चेंज कर दीजिए। अगर ये SMD का जो 330 ओम दिख रहा हो आपको, लेकिन ये 33 ओम है। ये SMD रेजिस्टेंस का कैलकुलेशन आप नहीं जानते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं वीडियो दे दूंगा, तो वहाँ पे जाके देख सकते हैं आप लोग। तो देखिए इसका मैं IC चेंज कैसे करूँगा, बिल्कुल आसानी से और सावधानी से चेंज करना होता है। तो देखिए आप लोग के सामने मैं इस IC को निकाल के और दूसरा लगाता हूँ। आपका मेटल बॉडी हो तो अगर उसमें बॉडी में करंट है, वो भी मैं वीडियो अपलोड किया हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा उस वीडियो का, तो देख सकते हैं आप लोग। तो इस पर देखिए कैसे इसको निकालना है कि इसको पहले चारों पिन को सोल्डर से भर देना है। देखिए मैं चारों पिन को सोल्डर से भर देता हूँ। सावधानी से इसको निकालना है, जल्दीबाजी नहीं करना है। और एक बात ध्यान रखिए कि IC का 1 नंबर पिन इधर है, ये इस पोजीशन में निकालेंगे, उसी पोजीशन में दूसरा नया IC इसमें डालेंगे। तो देखिए अब मैं चारों पिन को सोल्डिंग कर लिया। अब इसको सोल्डर दिखा के दोनों तरफ और मैं IC को उठा लूँगा, बिल्कुल आसान। देखिए कितनी आसानी से निकल गई। अब ये जो पिन है इसको अच्छी तरीके से सफाई कर लेंगे, इसमें सोल्डर हटा लेंगे। इसको ब्रश भी मार लीजिए थोड़ा ताकि ये साफ़ हो जाए। अब देखिए IC मैं सफाई से निकाल लिया। अब इस पर नया IC लगाऊंगा। तो अगर ये IC आपके पास अवेलेबल है तो ठीक है, और नहीं तो अगर कोई पुराना कार्ड है जिसमें साउंड सही हो तो उसका भी IC निकाल के और इसमें लगा सकते हैं, नया ना मिले तो। अब मैं इस IC को देखिए जिस तरीके से निकाला उसी तरीके से इसको भी लगा लूँगा। अब ऐसे सावधानी से इसको बैठा के और टाँका लगा लेंगे। अब देखिए मैं अच्छी तरह से लगा लिया। अब इसको साफ़ कर लेंगे, हल्का चिमटी से भी इसको बीच बीच में हल्के हाथ से हल्का हल्का इसको साफ़ कर लेंगे। कोई टच वच हो तो ये छूट जाए, इसको आराम आराम से। तो ये ठीक है। अब तो देखिए IC में लगा लिया। अब इसको चेक करता हूँ कि इसमें साउंड आया कि नहीं। पिक्चर तो सही आ रहा था, अब साउंड चेक कर लेते हैं। तो इसको टीवी पे लगा के देख लेते हैं। आश्वस्त होना चाहिए। मेरी एक तो जो हमारे बढ़ने की जो संक्रमण बढ़ने, देखिए ऐसे ही IC को चेंज करके ठीक कर लेना है सेट टॉप बॉक्स। तो बस ये बिल्कुल सही ओके हो गया। फिर भी सेट टॉप बॉक्स से जुड़ी कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट ज़रूर करिए।
तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।